ଅଞ୍ଚଳରୁ ଏହି ବଜ୍ରକାପ୍ତାକୁ ଉଦ୍ଧାର କରାଯାଇଛି। ନମସ୍କାର, ମୁଁ ତପନ। ମହାରାଷ୍ଟ୍ରରେ ହନୁମାନ ଚାଳିଶା ଏବଂ ଲାଉଡ୍ ସ୍ପିକରକୁ ନେଇ ହାଇ ପ୍ରୋଫାଇଲ୍ ପଲିଟିକାଲ ଡ୍ରାମା, ଶାସକ ଓ ବିରୋଧୀଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଟକରା ଟକରି। କେବଳ ମହାରାଷ୍ଟ୍ରରେ ସୀମିତ ନାହିଁ ଏହି ପ୍ରସଙ୍ଗ, ଦିଲ୍ଲୀ ଦରବାରକୁ ଡେଇଗଲାଣି ହନୁମାନ ଚାଳିଶା। ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କର ବାସଭବନ ସମ୍ମୁଖରେ ହନୁମାନ ଚାଳିଶା ପଠନ କରିବାକୁ ଗୃହ ମନ୍ତ୍ରାଳୟରୁ ଅନୁମତି ମାଗିଛନ୍ତି ଏନ୍ସିପି ନେତ୍ରୀ। ତେବେ ମିଳିବ କି ଅନୁମତି? ଛିଣ୍ଡି ପାରୁନି ପିକେ ଗଣିତ, କଂଗ୍ରେସରେ ମିଶିବା ନେଇ ଦୂର ହେଉନି ଦ୍ୱନ୍ଦ, ଆଉ ଏହାରି ଭିତରେ ଏମ୍ପାୱାର୍ଡ ଗ୍ରୁପକୁ ନେଇ ଖୁବ୍ ଚର୍ଚ୍ଚା। ଏହି ଗ୍ରୁପରେ ରହିବେ ତ ପ୍ରଶାନ୍ତ କିଶୋର, ନା ଚର୍ଚ୍ଚା ଆଲୋଚନା ପରେ କଂଗ୍ରେସ ହାତ ଧରିବେନି ନିର୍ବାଚନୀ ରଣନୀତିକାର? ଶେଷ ମୁହୂର୍ତ୍ତରେ ହେବ କିଛି ବଡ଼ ପରିବର୍ତ୍ତନ? ୟୁକ୍ରେନ୍ ରୁଷିଆ ଯୁଦ୍ଧକୁ 2 ମାସ ଆ ଭିତରେ ବିତିସାରିଲାଣି, କିନ୍ତୁ ଶେଷ ହେଉନି ପୁଟିନ ସେନାର ଆକ୍ରମଣ। ଆମେରିକାର ୟୁକ୍ରେନକୁ ଅଧିକ ସାମରିକ ସହାୟତା ଘୋଷଣା ପରେ ପୁଣି ଚିହିକି ଉଠିଛି ରୁଷିଆ। ୟୁଏସ୍କୁ କ'ଣ ଦେଲା ଚେତାବନୀ? ଫ୍ରାନ୍ସରେ ଲଗାତାର ଦ୍ୱିତୀୟ ଥର ରାଷ୍ଟ୍ରପତି ହେଲେ ଇମାନୁଏଲ ମାକ୍ରନ। ଏବେ ପୁରା ୟୁରୋପରେ ହେବ କି ରାଜନୈତିକ ପଟ ପରିବର୍ତ୍ତନ? ପଡ଼ିବ କି ମାକ୍ରନ ଇମ୍ପାକ୍ଟ? ଦକ୍ଷିଣପନ୍ଥୀ ରାଜନୀତିରେ ଦେଖାଦେବ କି ହଡ଼କମ୍ପ? ଏ ତମାମ ଖବରକୁ ନେଇ ଦେଖିବା ଆମର ଫୋକସ୍ ପଏଣ୍ଟ। ଲାଉଡସ୍ପିକର ଏବଂ ହନୁମାନ ଚାଳିଶାକୁ ନେଇ ମହାରାଷ୍ଟ୍ରରେ ହାଇ ପ୍ରୋଫାଇଲ୍ ପଲିଟିକାଲ ଡ୍ରାମା, ଶାସକ ଶିବସେନା ଏବଂ ବିରୋଧୀ ବିଜେପି ମଧ୍ୟରେ ଟକରାଟକରି ଚରମ ସୀମାରେ ପହଞ୍ଚିଯାଇଛି। ପ୍ରଥମେ ରାଜ ଠାକରେ, ତାପରେ ରାଣା ଦମ୍ପତି ଏବଂ ଆଉ ଶେଷରେ ଭାରତୀୟ ଜନତା ପାର୍ଟି ମହାମେଣ୍ଟ ସରକାରକୁ ଟାର୍ଗେଟ୍ କରିଛନ୍ତି। ହନୁମାନ ଚାଳିଶା ପଠନ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ ଦେଇ ରାଣା ଦମ୍ପତି ଜେଲ୍ ଭୋଗୁଥିବା ବେଳେ ରାଜ୍ୟ ସରକାର ଏବଂ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ଉଦ୍ଧବ ଠାକରେଙ୍କ ଉପରେ ସିଧାସଳଖ ହମଲା କରିଛନ୍ତି ବିଜେପି ନେତା ଦେବେନ୍ଦ୍ର ଫଡ଼ନାଭିସ୍। ତେବେ ମହାରାଷ୍ଟ୍ରରେ ଆଇନ ଶୃଙ୍ଖଳା ପରିସ୍ଥିତି ବିପର୍ଯ୍ୟସ୍ତ ହୋଇଯାଇଥିବା ଅଭିଯୋଗ କରି କେନ୍ଦ୍ର ଗୃହ ମନ୍ତ୍ରାଳୟର ଦ୍ୱାରସ୍ଥ ହୋଇଛି ରାଜ୍ୟ ବିଜେପି। ତେବେ ରାଜ୍ୟ ସରକାର ସଫେଇ ଦେଇଛନ୍ତି ଯେ ଲାଉଡସ୍ପିକର ମାମଲାରେ ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟଙ୍କ ନିର୍ଦ୍ଦେଶର ଅନୁପାଳନ କରାଯିବ। ସେବେଳେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ବାସଭବନ ଆଗରେ ହନୁମାନ ଚାଳିଶା ପଠନ ପାଇଁ କେନ୍ଦ୍ର ଗୃହମନ୍ତ୍ରୀ ଅମିତ ଶାହାଙ୍କଠାରୁ ଅନୁମତି ମାଗିଛନ୍ତି ଏନ୍ସିପି ନେତ୍ରୀ। ହନୁମାନ ଚାଳିଶା ପ୍ରସଙ୍ଗକୁ ନେଇ ଚଳଚଞ୍ଚଳ ମହାରାଷ୍ଟ୍ର ରାଜନୀତି। ମୁହାଁମୁହିଁ ହୋଇଛନ୍ତି ଶାସକ ଶିବସେନା ଏବଂ ବିରୋଧୀ ବିଜେପି। ଅମରାବତୀର ସ୍ୱାଧୀନ ସାଂସଦ ନବନୀତ ରାଣା ଏବଂ ତାଙ୍କ ସ୍ୱାମୀ ବିଧାୟକ ରବି ରାଣାଙ୍କ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ଉଦ୍ଧବ ଠାକରେଙ୍କୁ ହନୁମାନ ଚାଳିଶା ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ ଏବଂ ଗିରଫଦାରୀ ଘଟଣା ପ୍ରସଙ୍ଗକୁ ଅଧିକ ରୋଚକ କରିଛି। ଶିବସେନା ଏବଂ ବିଜେପି ମଧ୍ୟରେ ବୟାନବାଜୀ ଚରମସୀମା ଟପିଛି। ଗଣମାଧ୍ୟମ ଏବଂ ସୋସିଆଲ ମିଡିଆରେ ବି ଜୋର ଧରିଛି ପରସ୍ପର ବିରୋଧୀ ମନ୍ତବ୍ୟ। ଲାଉଡସ୍ପିକର ପ୍ରସଙ୍ଗରେ ମହାରାଷ୍ଟ୍ର ସରକାରଙ୍କ ପକ୍ଷରୁ ଡକାଯାଇଥିବା ସର୍ବଦଳୀୟ ବୈଠକକୁ ବର୍ଜନ କରିଛି ବିଜେପି। ରାଣା ଦମ୍ପତିଙ୍କ ଗିରଫଦାରୀକୁ ନେଇ ରାଜ୍ୟ ଗୃହମନ୍ତ୍ରୀ ଦିଲ୍ଲୀପ ୱାସଲେ କହିଛନ୍ତି ପୁଲିସ ଆଇନ ଅନୁସାରେ କାର୍ଯ୍ୟାନୁଷ୍ଠାନ ନେଉଛି। ଲାଉଡସ୍ପିକରକୁ ନେଇ ମହାରାଷ୍ଟ୍ର ସରକାର ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟଙ୍କ ଗାଇଡଲାଇନ୍ ଅନୁପାଳନ କରିବେ। ରାଜ୍ୟ ମନ୍ତ୍ରୀ ତଥା ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ଉଦ୍ଧବ ଠାକରେଙ୍କ ପୁଅ ଆଦିତ୍ୟଙ୍କ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା, ଆଇନ ଶୃଙ୍ଖଳା ପରିସ୍ଥିତି ନିୟନ୍ତ୍ରଣ କରିବା ହେଉଛି ରାଜ୍ୟ ସରକାରଙ୍କ ପ୍ରାଥମିକତା, ସମସ୍ତ ଆଇନକୁ ସମ୍ମାନ ଦେବା ଉଚିତ ବୋଲି ଆଦିତ୍ୟ ଠାକରେ କହିଛନ୍ତି। ଆପକୋ କ୍ୟା ଲଗତା ହୈ ଉନକୋ ହନୁମାନ ଚାଳିଶା ପଢ଼ନେ କେ ଲିଏ ଆରେଷ୍ଟ କିଏ ହୈ? ଉସକେ ଲିଏ ନହିଁ ଆରେଷ୍ଟ କିଏ ହମକୋ, ଉନ୍ହୋନେ ଜୋ ଜୋ ଷ୍ଟେଟମେଣ୍ଟ କିଏ ହୈ ଅଶାନ୍ତି ଫୈଲାନେ କେ ଲିଏ। देखिए देखिए उनको नोटिस दिया था जब वो अमरावती में थे, यहाँ भी उनको नोटिस दिया था, जानबूझ के इन्होंने पुलिस का आदेश का पालन नहीं किया, इसलिए उनके ऊपर कार्रवाई हुई। सारे जो दल थे वहाँ उन्होंने यही कहा है कि हम केंद्र सरकार से भी इस पे कुछ बातचीत करें, और दूसरा क्योंकि ये सुप्रीम कोर्ट का मामला है तो जो भी सुप्रीम कोर्ट की ऑर्डर है उसका फॉलो अप होना चाहिए, लेकिन ये फॉलो करते हुए किसी को भी तकलीफ ना हो यही हमारा मानना है, लॉ एंड ऑर्डर का इश्यू ना हो ये भी हम उस पर बात पक्की करके आ जाए। ये सुप्रीम कोर्ट का मामला है तो देश भर में ये कानून जारी होता है, सिर्फ एक राज्य के लिए नहीं है। शिवसेना पर बीजेपी करी प्रेस मीट। ପୂର୍ବତନ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ତଥା ବିଜେପି ନେତା ଦେବେନ୍ଦ୍ର ଫଡ଼ନାଭିସ୍ କହିଛନ୍ତି କିଛିଦିନ ଧରି ରାଜ୍ୟରେ ଯେଉଁଭଳି ସଙ୍ଗୀନ ସ୍ଥିତି ସୃଷ୍ଟି ହୋଇଛି ସେଭଳି ସମୟରେ ସର୍ବଦଳୀୟ ବୈଠକର ମାନେ କିଛି ବି ନାହିଁ। ମେଣ୍ଟ ସରକାର ଏବଂ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ଉଦ୍ଧବ ଠାକରେ ମହାରାଷ୍ଟ୍ରରେ ହିଟଲର ଶାସନ ଚଳାଇଛନ୍ତି ବୋଲି ଅଭିଯୋଗ କରିଛନ୍ତି ଫଡ଼ନାଭିସ୍। ମହାରାଷ୍ଟ୍ର କେ ଗୃହମନ୍ତ୍ରୀ ନେ ଯୋ ବୈଠକ ବୁଲାଇ ଥି ଉସ ବୈଠକ ମେ न जाने का फैसला, उस पर बहिष्कार करने का फैसला हमने किया,
इसका कारण पिछले 3-4 दिनों में महाराष्ट्र में जिस प्रकार से गैर जिम्मेदाराना पद्धति से पुलिस का उपयोग करते हुए विरोधी पार्टी के लोगों को जान से मारने की हरकत की गई, प्रयास किया गया, इसके बाद संवाद के लिए जगह कहां बचती है। हमारा तो मानना यह है कि हिटलर शाही से संघर्ष होता है, संवाद नहीं होता। और अगर इस प्रकार की प्रवृत्ति यहां पर चलेगी तो हम भी उसका मुकाबला करेंगे। लाउडस्पीकर एवं हनुमान चालीसा प्रसंग महाराष्ट्र उग्र रूप धारण करथवा बेले केन्द्र गृह मंत्रालय द्वारस्थ हो राज्य बीजेपी। राज्य बीजेपी एक प्रतिनिधि दल दिल्ली में गृह सचिव अजय भल्ला भेटी महाराष्ट्र आईन श्रृंखला स्थिति बिगड़ा नहीं केन्द्र निकट अभियोग आनी बीजेपी नेता अभियोग हो उद्धव ठाकरे सरकार महाराष्ट्र इतिहास सबुठ असहिष्णु पलटि जाती हनुमान चालीसा पढ़ाक आह्वान देखा राजनैतिक विरोध में देशद्रोह भंभीर मामला रुजु हो पुलिस को व्यवहार कर मिछ मामला रुजु करा शासक दल गुंडा मैंने धमक और हमला करने माफियाराज चल सबुटे बीजेपी अभियोग पलटा जवाब देती कांग्रेस। उद्धव ठाकरे जी उनकी माफिया सेना के सरदार है। यदि ड्रग माफिया के विरुद्ध में कोई बोलता है तो उनको खत्म किया जाता है। अब उद्धव ठाकरे जी अपने प्रवक्ता के द्वारा संजय राउत के द्वारा विपक्षी नेता को धमकी देते हैं कि जो सांसद विधायक राजकीय कार्यकर्ता हमारे विरुद्ध में बोलेगा उसको जिंदा ही दफनाया जाएगा। उनके कार्यकर्ता कहते हैं उनका मनसुख हिरण यानी हत्या कर दी जाएगी, जबरदस्ती पुलिस स्टेशन में अरेस्ट करके पानी न देना, एक के बाद एक गलत सेक्शन लगाना, एक और नवनीत राणा रवि राणा के ऊपर गलत गलत सेक्शन लगाना। दूसरी ओर मुंबई पुलिस कमिश्नर संजय पांडे स्वयं किरीट सोमयान के नाम पर फर्जी एफआईआर दर्ज करवाता है। उनको उनको कहने में क्या है, पहले महाराष्ट्र में बराबर शासन चलाइए फिर प्रधानमंत्री जी के निवास पे आने की बात करिए। आज अगर कोई हनुमान चालीसा बोलना चाहता है राज्य में तो उसके खिलाफ सेडिशन मतलब देशद्रोह का आरोप लगा दिया जाता है। परंतु जो लोग टीपू सुल्तान का महिमा मंडन करते हैं उन्हें खुली छूट मिलती है, रजा एकेडमी जैसी एकेडमी को खुली छूट मिलती है। आज सावरकर जी को गालियां देने वाले कांग्रेस पार्टी के साथ शिवसेना सत्ता का लाभ उठा रही है, जिन्होंने हिंदुओं को आतंकवादी कहने का महापाप किया था, मतलब कांग्रेस पार्टी राम मंदिर का विरोध किया था, श्रीराम के अस्तित्व पे सवाल उठाए थे, राम सेतु तोड़ने की साजिश रची थी, आज उनको सत्ता में समर्थन मिल रहा है शिवसेना के द्वारा, परंतु हनुमान चालीसा बोलने वाले लोगों को धमकाया जा रहा है। कोई ये ड्रामा नहीं करता, ये नफरत के बीज नहीं बोता। आप कहां जा रहे हैं? मुख्यमंत्री का आवास माता श्री, जो उनका व्यक्तिगत निज आवास है, जो पार्टी के लिए एक मंदिर की तरह, वहां जाके आप ललकारना चाहती हैं। और आई कहां से हैं आप? अमरावती, सैकड़ों किलोमीटर दूर। तो वो तो राजनीति से प्रेरित था, प्रधानमंत्री की यात्रा के पहले वो बदमनी पैदा करना चाहती थी, संग्राम कराना चाहती थी, मुंबई के हालात बिगाड़ना चाहती थी। तभी तो पुलिस ने उनसे कहा कि मेहरबानी करके बाहर शिवसैनिक हैं, उन लोगों ने घेर रखा, तो आके चैनल्स पर कहती मैं जाऊंगी जाऊंगी जाऊंगी। तो ये कहीं ना कहीं से सत्तारूढ़ दल, उसी के एक दिन पहले भाजपा उनको सुरक्षा देती, तो ये तो कठपुतली थी भाजपा की, डोर जितनी खींची गई उतनी बोल गई। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को हनुमान चालीसा पठन चैलेंज दे गत शनिवार गिरफ होते राणा दंपति। मुंबई पुलिस राजनेता दंपति को विरोध में देशद्रोह समेत विभिन्न मामला रुजु करता बेले से 14 दिनिया विचार विभाग हाजत को पठाई दि जाएगी, जहां बॉम्बे हाईकोर्ट में चैलेंज कर राणा दंपति। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे बासभवन मातोश्री आगे मुख्यमंत्री हनुमान चालीसा पढ़ु बोली चैलेंज देते राणा दंपति। जदि मुख्यमंत्री यह न करती तेज सांसद विधायक दंपति मातोश्री आगे हनुमान चालीसा पाठ करेंगे। राणा दंपति बयानबाजी को नहीं आईन श्रृंखला परिस्थिति सृष्टि होता,
शिवसैनिक मैंने राणा दंपति बासभवन आगे विक्षोभ करने दुई के विरोध में कड़ा कार्यानुष्ठान दावी करते गत शनिवार राणा दंपति को गिरफ्त कर पुलिस हनुमान चालीसा को नहीं राणा दंपति और शिवसेना मध्य हाई वोल्टेज ड्रामा जोर धरता बेले प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी को बद भर को टाणी आने को प्रयास कर मुंबईर एनसीपी नेत्री फाहमिदा हसन से निज हनुमान चालीसा गान करने प्रधानमंत्री बासभवन आगे हनुमान चालीसा पाठ पर अनुमति देवा केन्द्र गृहमंत्री अमित शाह को चिठी लिखिंट नमो अर्यंताणम नमो सिद्धाणम नमो आयरणम नमो वजयाणम नमो लोय सवसाणुणम एसो पंच नमोकारो सव पाव फणासनो मंगणानंच सवसी पड़म हवई मंगलम। 23 अप्रैल 2022 के रोज हमारे देश के प्यारे गृह मंत्री अमित शाह मोटा भाई से मैंने एक इजाजत मांगी है हमारे पीएम नरेंद्र मोदी जी के आवास के बाहर सर्वधर्मीय प्रार्थना करने के लिए, क्योंकि अगर यही तरीके से हम उनका जैनिज्म, हम लोगों का ईमान अगर हिंदुत्व जगा सके तो ये बहुत अच्छी बात है। लाउडस्पीकर परे हनुमान चालीसा महाराष्ट्र राजनीति में चांचल्य सृष्टि करिछि। महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना मुख्य राज ठाकरे किछि दिन तले राज्य सरकार को चैलेंज देथिले, से चेतावनी देथिले जे जदि मे 3 तारीख सुधा महाराष्ट्र सरकार मस्जिद गुड़िकर लाउडस्पीकर न हटाती तेबे सेठार हनुमान चालीसा पाठ करा एक नहीं तेजवार लगी महाराष्ट्र राजनीति। प्रथम स्वाधीन सांसद एवं विधायक और पर बीजेपी हनुमान चालीसा को प्रसंग कर राज्य सरकार को टार्गेट जारी रखी। ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज 18 ओडिया।